हाय दोस्तों, नमस्कार। वेलकम टू जामनगर 2.0। मैं परविंद कुमार आपके अपने जामनगर 2.0 में स्वागत करता हूं। तो साथियों, चलिए हम लोग चलते हैं। रेलवे फतह की क्लास लेकर चल रहे हैं। रेलवे फतह में हम लोगों ने क्या किया था कि जो मेन एग्जाम्पल हैं, जो मेन क्वेश्चन है, जो आए हुए क्वेश्चन है, बस उन्हीं को हम लोग लगा रहे हैं। तो जब तक एग्ज़ाम होगा तब तक हम काफ़ी क्वेश्चन हल कर चुके होंगे। चलिए, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है। देखिए, रोज़ शाम को सीरीज चलती है। ये 6 बजे से 7 बजे 8 बजे 3 टाइम है। 6 बजे से पहले जीएस चलेगा, आपका साइंस चलेगा जिसमें, उसके बाद मैथ, उसके बाद रीजनिंग। तो कंटिन्यू उस क्लास को आप ज़रूर देखिए, ज़रूर मैं कह रहा हूँ। उसको अगर आप देखेंगे तो तमाम बुक ऐसी हैं, और पिछले जो एनटीपीसी ग्रुप डी ये सब जितने भी एग्ज़ाम हो चुके हैं उन्हीं एग्ज़ाम से निकाला गया ये सब क्वेश्चन है। तो चलिए क्वेश्चन पे चलते हैं, कुछ समय ना गंवाते हुए क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन हमारा है, पहला क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन कह रहा है, यदि बिक्री कर 3 सही 1/3% है। देखिए, यदि क्या है, बिक्री कर दिया है, यदि बिक्री कर 3 सही 1 दिया है, यदि बिक्री कर 3 सही 1/2% है, 2% है। यदि बिक्री कर 3 सही 1/3% से घटाकर 3 सही 1/3% कर दिया जाए, से घटाकर 3 सही 1/3% कर दिया जाए। देखिए, क्वेश्चन हम 60 में इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि हमें लगाना है। हम लगाने के लिए 60 में लिख रहे हैं। आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन दिखाई देगा, आप वहां से देख लीजिएगा। यहाँ मैं केवल बस समझाने के लिए क्वेश्चन को इतना ही लिखूंगा जितने में समझ में आ जाए। यदि बिक्री कर 3 सही 1/3% से घटकर 3 सही 1/3% कर दिया जाए, तो उस व्यक्ति की वस्तु के मूल्य में कितना अंतर हो जाएगा, जिसका अंकित मूल्य दिया है कितना, 8400 रुपया। अंकित मूल्य कितना दिया है? अंकित मूल्य दिया है 8400 रुपया। अब देखिए क्या कह रहा है, यही अंकित मूल्य है। किसी वस्तु का अंकित मूल्य यह है, तो पहले इतना था, उसके बाद घट के इतना हो गया। यदि पहले इतना था, उसके बाद घट के जब इतना आया, तो जो घटा हुआ मूल्य है वही मूल्य पूछ रहा है कि कितना मूल्य घटा है। तो हम देखिए, हमारे पास 2 विधि है इसे लगाने के लिए। एक तो हम क्या करेंगे, फुल मेथड से लगाएंगे, उसके बाद थोड़ा सा शॉर्ट मेथड लगाएंगे। तो सबसे पहले इस टाइप के जो प्रश्न होते हैं, फुल मेथड जो लगाते हैं, हम केवल आपको बता दे रहे हैं तरीका कैसे लगेगा। फुल मेथड का मतलब ये है कि मान लीजिए यहाँ पर इसका 8400 का 3 दूना 6 7/2, इसका इतना निकाल लेंगे। फिर उसके बाद 3 त्रिक 9 1 10। इसी 8400 का क्या करेंगे, 10/3 निकाल लेंगे। देखिए ध्यान से, अब इसको यदि हम हल करेंगे, इसको हल करेंगे और इसको हल करेंगे, तो हमारे सामने जो आंसर आएगा, चलिए देखिए काट देते हैं। कितना, 8 4 12, ये भी 3 से कट जाएगा या 2 से कट जाएगा। इसको काटते हैं, 2 से कटेगा तो 2 चौके 8 और 2 दूना 4। यह अब आपके सामने आंसर क्या आएगा, आपके सामने इसका आंसर है 7 दूना 14 के 4 1 और 7 चौक 28 1 29। यह रहा आंसर आपके सामने। 29,400 रुपया आपके सामने आंसर निकल के आया। लेकिन एक चीज़ यहाँ ध्यान देने योग्य बात यह है कि हमने जो ये 7/2 किया है, यह 7/2 परसेंटेज में रहेगा। परसेंटेज में, यहाँ परसेंटेज मतलब यहाँ प्रतिशत लगा है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ 100 से जैसे ही भाग देंगे तो यह 0 हमारा कट जाएगा। यहाँ भी कर सकते हैं, मतलब यहाँ भी हम 300 कर सकते हैं, या आगे भी कर सकते हैं। तो 0 हमारा ये जो है, जो 0 है, ये हमारा 0 कट जाएगा। यहाँ से देखिए इसको हम काट दे रहे हैं। अब हमारा ये आ गया 840। ये हमारा कितना आया, 840, और यह आ गया 294। यह आ गया 294, और यह आ गया 800, सॉरी 800 नहीं, सॉरी, अभी तो 3 से काटना ही है। चलिए ठीक है, या इससे कट गया ये 840/3। ठीक, अब इसको काटेंगे। 3 दूना 6, 3 दूना 6, और उसके बाद यहाँ बचेगा 24, 8 त्रिक 24, यहाँ 8, यानी 280। यहाँ 294 आया, यहाँ 280 आया।
तो कहने का मतलब यही है कि जो सबसे पहले 294 हो रहा है उसमें से 280 यदि हम निकाल दें तो हमारे पास उत्तर में यही 14 बचेगा। यही वह कह रहा है। उसके कहने का मतलब बस यही है, पहले इतना था, इतने से घटकर इतना कर दिया गया है, और जो मूल मतलब जो उसका अंकित मूल्य है 8400 है, 8400 है, तो कितना घाटा हुआ, कितना अंतर हुआ, कितनी कमी हुई, तो यही 14 की कमी हुई। क्योंकि पहले हम इतने पे निकाल लेंगे, फिर इतने पे निकालेंगे, इतने पे निकालें तो हमें 294 मिला, फिर इतने पे यदि निकालें तो 280 मिला, दोनों का माइनस करेंगे तो 14 आंसर। ये फुल ट्रिक है, मतलब ट्रिक नहीं है, सॉरी, यह पूरा फुल तरीका है लगाने का, एकदम विस्तार से मेथड है लगाने का। यदि हम शॉर्ट मेथड थोड़ा सा भी देखें तो हम बिना पेन उठाए इसको कैसे लगाएंगे। देखिए 2 3 6 1 7/2, इसको तो आप जान ही गए होंगे कि यहाँ 7/2 आएगा। यहाँ देखिए 3 3 का 9 1 10 यानी 10/3, इसको भी जान गए होंगे। इसको इतना जानने के लिए पेन की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। देखिए 2 3 6 1 7/2, फिर 3 3 का 9 1 10/3 और 7/2। इतना करने के लिए आपको पेन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस टाइप के जितने प्रश्न हैं इसी तरीके से हल करिएगा, बहुत ही आराम से। 3 4 या 5 सेकंड ज़्यादा से ज़्यादा लेंगे, इससे ज़्यादा नहीं लेंगे। देखिए अब हमें क्या करना है, इसको कुछ करने की जरूरत नहीं है। अगर इसको हम बराबर कर दें, मतलब इसमें 2 का गुणा कर दें, इसमें 3 का गुणा कर दें तो बराबर हो जाएगा। इसमें यदि हम 3 का गुणा करेंगे तो कितना आएगा, 7 3 21/3 दूना 6। अभी हम बताएंगे, देखिए अंतर की बात की जा रही है। अब इसमें 2 से गुणा कर देंगे 20, इसमें 2 से, फिर इसमें 2 से 6। अब देखिए जो बेस है समान आ गया। केवल यही बेस समान लाने के लिए हमने यह प्रक्रिया किया है, नहीं तो यह भी करने की ज़रूरत नहीं है। इसको समान लाएंगे तो हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अब इसका अंतर कितना आ जाएगा, 1/6। लेकिन यह परसेंटेज में है, यह परसेंटेज में है। यदि हम इसको लिखना चाहें तो 1/600 लिख सकते हैं, और गुणे में हम यहाँ पर 8400 यही जो है यही लिखेंगे। या देखिए 0 0 से कट जाएगा, और 14 6 84, 6 1 6 और 6 4 24, हाँ सही है। देखिए इस तरह आप लगा सकते हैं, बहुत ही आराम से लगा सकते हैं, बहुत आराम से। ये होता है शॉर्ट ट्रिक, थोड़ा सा शॉर्ट ट्रिक है, बहुत आराम से इस टाइप के प्रश्न को आप हल कर लेंगे। चलिए इस प्रश्न को आप उतार लीजिए, लिख लीजिए। नेक्स्ट चलते हैं। सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। मैं इंपॉर्टेंट इसलिए कह रहा हूं कि सभी प्रश्न आए हुए हैं। और देखिए जो क्या होता है ना, जो कंपनी आपकी एग्ज़ाम करवाने जा रही है वो वही कंपनी होती है जो कंपनियां बार बार एग्ज़ाम करवाती हैं। क्योंकि जब सरकार को भरोसा हो जाता है कि हाँ यह कंपनी एग्ज़ाम सही तरीके से करवाई है, तो कंट्रास्ट होता है उन्हीं के ऊपर दिया जाता है कि आपने सही तरीके से एग्ज़ाम करवाया है तो आप ही लीजिए इसका ठेका। तो वो लोग ठेका लेते हैं और उसको हल करवाते हैं, उस पेपर को करवाते हैं जब, तो क्या होता है, एग्जामिनर वही होता है, पेपर सेटर वही होता है, उसी टाइप का सेट करके फिर से पेपर वो शो करता है, देता है आप लोगों को। तो प्रश्न उसी टाइप के आएंगे, थोड़े मोड़े इधर उधर हो सकते हैं, बस यदि आप जानते रहेंगे तो मुझे यकीन है कि आप जरूर लगा लेंगे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे आते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या है, 3 ग्वाले ए, बी और सी मिलकर एक चारागाह 1095 रुपये में किराए पर लेते हैं। देखिए 3 ग्वाले हैं, ग्वाला ए, ग्वाला बी और ग्वाला सी। 3 ग्वाले हैं, तीनों क्या लेते हैं, एक चारागाह खरीदते हैं। कितने में चारागाह खरीदते हैं, 95। देखिए 1095 रुपये का वो चारागाह खरीदते हैं, किराए पर लेते हैं। होता क्या है, ए अपनी गाय, यानी ए जो है यह ए 10 गाय, ये अपनी 10 गाय 20 दिनों के लिए चराता है। 10 गाय कितने दिनों के लिए, 20 दिनों के लिए। देखिए ए अपनी गाय 10 गाय 20 दिन के लिए चराता है, और बी अपनी 30 गाय 8 दिन के लिए चराता है। बी अपनी 30 गाय कितने दिन के लिए, 8 दिन के लिए। बी अपनी 30 गाय 8 दिन के लिए चराता है। सी अपनी 16 गाय 9 दिन के लिए चराता है। सी अपनी 16 गाय कितने दिन के लिए चराता है, 9 दिन के लिए। यह हो गया 10 गाय लेकर ए 20 दिन चराया,
बी 30 गाय लेकर 8 दिन चराया, सी 16 गाय लेकर 9 दिन चराया। यह रहा। तो बताइए बी को कुल कितना किराया देना पड़ेगा, बी को यानी बी को कितना किराया देना पड़ेगा, बी को कितना किराया देना पड़ेगा, यही निकालना हमें। बी को कितना किराया देना पड़ेगा, बी का मान हमें निकालना है। तो चलिए अब यह रहा, या तीनों का भाग रहा। अब इसी को हम क्या करते हैं, इसी को डिवाइड कर देते हैं, इसी को हम काट देते हैं। यदि हम इसको काटेंगे किससे, 2 से काटेंगे तो 2 से कट जाएगा। देखिए 2 से काटिए, 2 अट्ठी 16, 2 चौक 8 और 2 पच्चे 10, यह हुआ। उसके बाद फिर हम 2 से काट सकते हैं इसको, 2 चौक 8, 2 दूना 4 और 2 दोहा में 20। अब उसके बाद अभी हम 2 से और काट सकते हैं, यह 2 से कट जाएगा, यह 2 दूना 4 हो जाएगा, यह 2 पच्चे 10 हो जाएगा। अब देखिए अब शायद किसी से ना कटे, तो यहाँ पर 5 पच्चे 25 हो गया, यहाँ पर 30 हो गया और यहाँ पर 18 हो गया। यह आया, यह जो आया यह एक अनुपातिक तौर तरीके से यह एक अनुपात आ गया और इनके लाभांश का अनुपात मतलब जो दिन ये लोग चराए हैं, जो जितना पैसा लगा है, इसका पैसा 25 के अनुपात में, इसका 30 और इसका 18, सभी को यदि हम ऐड कर देंगे तो क्या हमारा इसके बराबर नहीं आ जाएगा। जो ये पैसा दिए हैं, मान लीजिए ये क्या किए हैं, 25 रुपया दिए हैं, 30 रुपया दिए हैं या 18 रुपया दिए हैं, इन्हीं को यदि हम ऐड कर दें तो टोटल का रुपया आ जाएगा निकल के कि टोटल कितना रुपया दिए हैं। टोटल कितना रुपया दिए हैं निकल के आ जाएगा। देखिए 20 और 30 50 5 55 यहाँ हो गया और 55 में यदि हम 18 ऐड कर दें कितना होगा 55, हमारा 55 निकल के बाहर आया है और उसमें 18 यदि हम ऐड कर दें तो 8 5 13 होता है, 3 1 5 6 1 7 यानी 73 सामने आया। क्या निकल कर सामने आया, 73। जो ये 73 निकल कर आया है, इसी 73 में हमें इससे भाग देना है। किसमें, जो ये 1090 लिखा हुआ है, जो टोटल पैसा था, टोटल पैसा 1095 सॉरी हाँ 1095 लिखा है। अब देखिए इसमें क्या करेंगे, हम 73 से भाग दे देंगे। 1095 जैसे हम 73 से भाग देंगे तो एक बार जाएगा 73 एकन्नम 73, 73 एकन्नम 73 जाएंगे। उसके बाद हम यदि माइनस करेंगे इससे, 9 में से 3 निकालेंगे तो 6 आएगा और 10 में से 7 जाएगा तो 3 आएगा और यहाँ पर 5 आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट हम चलेंगे और आगे, तो 5 बार यदि हम ले जाएंगे तो 5 तिहाई 15 के 5 और 5 सत्ते 35 एक 36 यानी पूरा पूरा डिवाइड हो गया। अब यह जो 15 आया हुआ है, यदि हम इसी 15 का गुणा इसमें कर दे तो इसका पूरा मान निकल कर आएगा। इसी 15 का गुणा यदि हम सी के मान में कर दें तो पूरा सी का मान के निकल कर आएगा और इसी 15 का गुणा यदि हम इसमें कर दें तो पूरा बी का मान निकल कर आएगा। तो प्रश्न में देखिए हमसे पूछा गया है बी का मान बताइए। तो चलिए 15 का 30 में गुणा कर देते हैं, 30 गुणे 15, 15 तिया 45 यानी 450 रुपया बी को देना पड़ेगा। 450 रुपया बी को देना पड़ेगा। देखिए 450 रुपया बी देगा, अगर इसी 15 का इसमें गुणा कर देंगे जो मान आएगा उतना यह देगा। इसी 15 का यदि हम 18 में गुणा करेंगे जो मान देगा आएगा तो यह देगा सी, और तीनों का जो मान आएगा यदि हम जोड़ देंगे तो हमारा यही 1095 मान निकल कर आएगा। चलिए अब इसका देखिए कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं होता है, इसको हमें इसी तरह हल करना पड़ता है। बहुत टफ नहीं है, बहुत आराम से बहुत आसानी से हम लोग इसको हल कर लेंगे। चलिए मिटाते हैं इसको, आप लोग नोट कर लीजिए, इसको मिटाते हैं। नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इतना देखिए हर रेलवे फतह नाम से जो सीरीज चल रही है, मुझे लग रहा है मेरे हिसाब से बहुत लाभप्रद होगी यदि आप लोग इसको कंटिन्यू करेंगे। बहुत ज़्यादा टाइम और समय नहीं लेते हैं हम लोग, 20 मिनट ज़्यादा से ज़्यादा 20 मिनट में 5-7 क्वेश्चन लग जाते हैं। तो 20 मिनट में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है और तमाम तरह तरह के प्रकार के प्रश्न लगते हैं जो आपके एग्ज़ाम में बहुत ही मददगार होंगे। चलिए तो एक कक्षा में 80 प्रश्न, नेक्स्ट है एक कक्षा है, कक्षा में क्या है
कक्षा में क्या है 80%। देखिए एक कक्षा है, उस कक्षा में 80% छात्र अंग्रेजी में, 80% छात्र अंग्रेजी में और 85% छात्र, देखिए 80% छात्र किसमें है, अंग्रेजी में है, 85% छात्र गणित में तथा 75% छात्र, देखिए ध्यान से ऐसे प्रश्न आते हैं, 75% छात्र दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण हो जाते हैं। दोनों विषयों में क्या हो जाते हैं, अनुत्तीर्ण। ये सभी अनुत्तीर्ण हैं, अनुत्तीर्ण हो जाते हैं। तो उत्तीर्ण की संख्या आपको ज्ञात करनी है। तो विद्यार्थियों में कुल कितने प्रतिशत पास हुए, उन्हीं की संख्या हमें ज्ञात करनी है। पास होने वाले विद्यार्थियों की संख्या, पास होने वाले विद्यार्थियों का प्रतिशत पास होने वाले विद्यार्थियों का प्रतिशत हमें बताना है। कैसे बताएंगे, देखिए इसमें क्या करना है, आप लोग ध्यान से देखिए, कुछ बहुत बड़ा क्वेश्चन नहीं है, बहुत आसानी से लगेगा। पहले हम दोनों को पकड़ेंगे जो दोनों में पास हैं। यहाँ यदि हम आपको यहाँ देखिए, यहाँ अंग्रेजी है और यहाँ देखिए गणित है, दोनों में कितना है 75, या रहा बीच वाला जो है यह दोनों में है 75। लेकिन अब देखिए गणित में अंग्रेजी, या गणित पूरा है, यदि गणित में अंग्रेजी है कितना 80%, तो गणित पूरा, गणित के अंदर देखिए, गणित के अंदर क्या है, गणित के अंदर ये 75%, सॉरी अंग्रेजी के अंदर ये 75% आ रहा है कि नहीं, और दिया कितना है अंग्रेजी के अंदर में 80% होना चाहिए। तो इसी 75 में यदि हम 5 केवल ऐड कर दें तब यह 80 अब हो गया कि नहीं। इसी गोले के अंदर, मतलब इसी अंग्रेजी के अंदर 80 भी हो गया, और जो 75 की डिमांड इन्होंने रखी थी वो भी पूरा हो गया। अब चलिए गणित क्या कह रहा है, यह रहा गणित। गणित में यदि हम देखिए 15 कर दें, 10 कर दें, देखिए 10 कर दें यदि, क्या यह गणित के, जो गणित का रूल बता रहा है, जो प्रश्न में जिस अनुसार प्रश्न दिया गया है उस हिसाब से पूरा गणित में क्या 85 लोग नहीं है, 85% लोग नहीं पास हैं। देखिए 75 ये है और 10 ये है, दोनों मिला के कितना हो गए, 85 हो गए। यदि वह कह दिया कि दोनों विषयों में, तो देखिए दोनों में कितने हैं, 75 हैं। केवल अंग्रेजी में कितने हैं, 80 हैं। केवल गणित में कितने हैं, 85 हैं। देखिए तीनों फॉलो कर रहा है। बस इसी तरह से हम लोग बना के और इसी तरह से इसमें रख देंगे, अपनी संख्या को रख देंगे। बस इस संख्या रखने में थोड़ा सा दिमाग लगाना है, बहुत ज़्यादा नहीं। आप लोग बहुत आसान से, बहुत आराम से कर लेंगे। अब देख लेंगे हम कितने विद्यार्थी इसमें हैं। चलिए देखिए 75 ये है, 5 ये है, 75 और 5 80 हो गया, 10 यहाँ है, 90 है। तो टोटल मिलके आपके पास कितने आ गए, 90। यह बताइए टोटल यहाँ 90 आ गए, यहाँ पर टोटल 100 थे, 100 के हिसाब से हम लोगों ने इसको यहाँ पर बैठाया है। और 90 मान के चलिए 90 लोग फेल हो गए हैं, इस अनुसार, कहने के अनुसार 90 लोग फेल हो गए हैं। तो कितने प्रतिशत पास होंगे, 10% पास होंगे। पास होने वालों की संख्या कितनी है, 10%। और एक बात मैं और बता दूं, यह भी करने के लिए आपको पेन उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। केवल 2 बार वर्क करिए, तीसरे बार पेन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप लोग बहुत आराम से, बहुत आसानी से इस टाइप के प्रश्न को हल कर लेंगे। ठीक, इस टाइप के जितने प्रश्न होते हैं सभी में 100 मान के लगाया जाता है। मान लीजिए पूरा स्टूडेंट कितने थे, 100 थे, 100 में से 5 स्टूडेंट कह रहा है। पहले हम दोनों को देखेंगे, दोनों में 75 स्टूडेंट हैं, 75 स्टूडेंट हमने रख दिया, ठीक है। 100 में से 75 रख देंगे, ठीक। उसके बाद कहा है कि अंग्रेजी में 80 रहना चाहिए, चलिए ठीक है। दोनों में यदि 75 हैं तो फिर इसके बाद हम 80 कर दे रहे हैं। अब दोनों मिला के इसमें देखिए अंग्रेजी में 80 हो गए। फिर कह रहा है कि गणित में 85 रहना चाहिए, चलिए यहाँ 10 लिख दे रहे हैं गणित में, और दोनों मिला के 85 गणित में भी हो रहे हैं। दोनों हमारा जो तीनों नियम दिया है,
जो बाउंडेशन दिया है प्रश्न ने, तीनों को फॉलो करते हुए हम लोगों ने यहाँ रख दिया है। उसके बाद तीनों को ऐड करेंगे, तीनों को ऐड करते ही 90 हमारा निकल कर सामने आया। यानी 90 विद्यार्थी ऐसे हैं जो फेल हो चुके हैं। तो कितने पास होंगे? 10 पास होंगे, और अगर 100 पे लिया गया है तो 90% फेल होंगे और 10% पास होंगे। 90% फेल होंगे और 10% पास होंगे। बस यही रहा क्वेश्चन। चलिए देखते हैं, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर देखते हैं। ऐसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं, बहुत टफ क्वेश्चन नहीं आते हैं। देखिए, टफ तब लगते हैं जब हमने कभी उस क्वेश्चन को देखा नहीं है, लगाया नहीं है, तब हो सकता है कि थोड़ा आपको टफ लगे। और देखेंगे भी कैसे, जब आप लोग इग्नोर करेंगे पढ़ाई को तो देखेंगे कहाँ से। पढ़ते रहिए, पढ़ना हमारा काम है, एग्ज़ाम कराना उनका काम है। एग्ज़ाम वो कराएंगे, पढ़ेंगे हम। चलिए, प्रश्न आपके सामने दिया है, ए एक काम को 4 घंटे में पूरा कर सकता है। ए नामक कोई व्यक्ति है, वह 4 घंटे में काम को पूरा करता है। कितने घंटे में? 4 घंटे में हमने लिख दिया। ए किसी काम को 4 घंटे में पूरा कर सकता है। उसके बाद दिया है बी और सी उसे 3 घंटे में। कौन कौन? बी प्लस सी कितने घंटे में? बी प्लस सी उसे 4 घंटे में पूरा कर सकते हैं। ठीक, बी प्लस सी भी उसे 4 घंटे में, सॉरी 4 घंटा नहीं दिया, 3 घंटे में। बी प्लस सी उसे 3 घंटे में पूरा कर सकते हैं। ये 4 घंटा में पूरा कर सकता है, बी और सी मिलकर उसे 3 घंटे में पूरा कर सकते हैं। उसी काम को ए प्लस सी कितने? 2 घंटे में। ए प्लस सी 2 घंटे में पूरा कर सकते हैं। अब पूछ रखा है कि बी अकेला उस काम को कितने घंटे में करेगा। बी अकेला उस काम को, बी अकेला उस काम को कितने घंटे में करेगा। देखिए, हमें वो पुराना नियम लेकर नहीं चलना है, थोड़ा सा नए लेवल पर आइए, क्वेश्चन अपने आप तुरंत आंसर दे देगा। नए नियम का मतलब यह है, देखिए अब यहाँ दिया है ये जो हम लिखे हैं, बस इस लिखने का तात्पर्य इतना है कि ए बता रहा है कि ए किसी काम को 4 घंटे में पूरा कर सकता है। बी और सी दोनों मिलकर किसी काम को 3 घंटे में पूरा कर सकते हैं। ए और सी उसी काम को मिलकर, काम एक ही है, उसी काम को मिलकर 2 घंटे में पूरा कर सकते हैं। तो बताइए बी अकेला उस काम को कितने घंटे में पूरा कर देगा। चलिए इनका एलसीएम ले लेते हैं। इनका एलसीएम कितना आएगा? हमने आपसे कहा था कि एलसीएम निकालने के लिए बड़ी से बड़ी संख्या को चुन लीजिए। इसमें से बड़ी संख्या कौन है? 4 है। 4 को क्या ये सभी संख्याएं काटेंगी? नहीं काट पाएंगी। चलिए 4 के और आगे करिए, 4 दूना 8 पे चलिए, 8 को भी नहीं काट पाएंगी। चलिए 4 दूना 8 हो गया, 4 तिहाई 12 पे चलिए, 12 को देखिए, ये भी काटेगी, ये भी काटेगी, ये भी काटेगी, तो यहाँ 12 लिख देंगे और इसका एलसीएम आप निकाल कर देख लीजिए, 12 ही होगा। यहाँ 12 हो गया। तो देखिए अब हमें क्या करना है कि 4 तिहाई 12, 3 चौके 12 और 2 छक्का 12, यानी अब यह एक दिन का काम निकल कर आया। यदि ए 4 दिन में काम को समाप्त करता है तो 1 दिन में 3 काम करेगा। कहने का तात्पर्य है कि यदि ए को 12 ईंटा ले जाने में 4 दिन लगता है तो 1 दिन में 3 ईंटा ले जाएगा। बी सी मिलकर यदि 12 ईंटा ले जाते हैं और उस 12 ईंटा ले जाने में उनको 3 दिन लगता है तो बी सी 1 दिन में 4 ईंटा लेके जाएंगे। यह 1 दिन का काम निकल कर आ गया आपके सामने। तो बताइए यदि ए 1 दिन में, देखिए ए 1 दिन का कितना काम निकल कर आया? 3। केवल आप इसको समझिए, मैं आपको विश्वास दिला रहा हूं कि इस टाइप के प्रश्न को केवल एक बार आप समझ लीजिए, 1/3, 1/4, 1/5 वाला सिस्टम खत्म हो जाएगा और पूरा यकीन है कि उससे जल्दी आप बिना पेन उठाए इस टाइप के भी प्रश्न को आप हल कर लेंगे। तो देखिए ए क्या है? ए 1 दिन में 3 काम करता है, ए 1 दिन में 3 लिख दिए। अब आप ये बताइए, यहां से क्या सी का काम नहीं निकलेगा? यहां से क्या सी का काम नहीं निकलेगा? यदि 1 दिन में 3 काम ए करता है, यहाँ यदि 3 काम ए करता है और यहाँ सी रखा है और यह 1 दिन का काम 6 दिख रहा है, तो यदि हम माइनस कर दें 3 तो क्या सी का काम भी 3 नहीं आ जाएगा? आ जाएगा।
कैसे आ जाएगा आप देख लीजिए, यहाँ देख लीजिए आप, a प्लस सी बराबर 6 है, a का मान 3 है तो 3 प्लस सी बराबर 6 लिखेंगे, फिर c बराबर निकालना हो तो 6 माइनस 3 यानी c बराबर 3, इस टाइप से हम लगा के निकाल लेंगे। तो इतना करने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको आराम से अपने दिमाग में रख सकते हैं, दिमाग में कर सकते हैं। चलिए c का काम भी कितना निकल कर आया, c का काम भी 3 निकल कर आया। अब हम देखेंगे यदि c का काम भी 3 निकल कर आया, a का काम भी 3 का निकल कर आया, तो क्या c के माध्यम से हम b का काम नहीं निकालेंगे। देखिए c 3 कर रहा है, c यहाँ है और b c दोनों मिलकर कितना कर रहे हैं 4, c का काम यदि 3 यहाँ रख देंगे और 4 में से 3 को निकालेंगे तो बचेगा कितना, b का काम 1 बचेगा, 1। अब देखिए a एक दिन में 3 काम करेगा, c एक दिन में 3 काम करेगा, b एक दिन में 1 काम करेगा, तो 12 काम करने के लिए उसे कितने दिन की जरूरत पड़ेगी, 12 दिन की। उसे कितने दिन की जरूरत पड़ेगी, 12 घंटे। उसे कितने घंटे की जरूरत पड़ेगी, 12 घंटे की जरूरत पड़ेगी। आपका आंसर आपके सामने रहेगा। इसी टाइप से इस टाइप के प्रश्न जितने होते हैं इसी तरीके से हम एलसीएम विधि से आराम से लगा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको आप लिख लीजिए, नोट बना लीजिएगा। यह जो तरीका हमने बताया था अभी यहाँ करके, इसको भी लिख लीजिएगा, जो यहाँ बताए थे कि कैसे 3 आएगा, तो उसी विधि से आप इसको 1 को लाइएगा, ज़रूर ला देंगे और मुझे यकीन है कि आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट टाइप पे चलते हैं। बहुत ही शॉर्टकट विधि है ये, बहुत आराम से आप निकाल लेंगे, मुझे यकीन है कि बहुत आराम से आप निकाल लेंगे। भाई आप नहीं निकालेंगे जब इतने बढ़िया से हम उसको बता रहे हैं आपको और आप बढ़िया से सीख रहे हैं, तो मुझे यकीन पूरा है कि आप उसको निकाल लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कौन सा है, आपके स्क्रीन सेट पे दिखाई देगा। 2 नल हैं ए और बी, एक टंकी को कितने घंटे में भरते हैं। देखिए नल की बात की जा रही है, ए प्लस बी हैं, ए प्लस बी 2 नल हैं, वो क्या कर रहे हैं, एक साथ नहीं, ये दोनों नल हैं, एक साथ नहीं भर रहे हैं। ए प्लस बी, ए बी 2 नल हैं, ए प्लस बी नहीं, ए बी 2 नल हैं जो क्रमशः 20 मिनट और 25 मिनट में किसी टंकी को भर देते हैं। दोनों नल एक साथ खोल दिए गए और 5 मिनट बाद नल बी को बंद कर दिया गया। तब बताइए फिर टंकी को भरने में कितना टाइम लगा। प्रश्न देखिए, ध्यानपूर्वक प्रश्न को समझिए, उसके बाद हल करिए। ए बी 2 नल हैं, चलिए ए है और बी है, 2 नल हैं। ये क्या कर रहा है, ए को भरने में 20 मिनट और बी को भरने में 25 मिनट। इनका भी एलसीएम हम लेंगे। यदि हम इनका एलसीएम लेंगे तो देखिए सबसे बड़ी कौन सी संख्या है, 25। 25 का गुणा करते चले जाइए, 25 दूना 50, ये काटेगा 20 नहीं, 50 को नहीं काट पाएगा। 25 तिया 75 नहीं काट पाएगा। 25 चौके 100, 100 को ये भी काट देगा, ये भी काट देगा, तो यहाँ एलसीएम 100 आपका आएगा। 100 से ज़्यादा नहीं आ सकता, 100 ही आएगा एलसीएम। चलिए अब यहाँ देखिए 20 पच्चे 100 और 25 चौके 100। अब जो आपके सामने है 100 लीटर पानी भरना है टंकी में, 100 लीटर पानी निकल कर आया। एक टंकी है जिसकी क्षमता 100 लीटर की है, 100 लीटर हमें भरना है। तो ये जो टंकी है एक दिन में 5 लीटर भरेगा, तो 5-5 लीटर करके ऐसे एक दिन करके भरेगा तो 20 दिन लग जाएगा। बी जो है उसको 100 लीटर भरना है, एक दिन में 4 लीटर भर रहा है, तो ऐसे ऐसे करके भरेगा तो उसको 25 दिन लगेगा। यही कहने का तात्पर्य सामने। अभी तो हम प्रश्न केवल लिखे हैं, ये प्रश्न है। अब इसके आगे हम हल करेंगे। हल कैसे करना है, कह रहा है कि दोनों टंकी एक साथ खोली गई। दोनों टंकी को हम यदि एक साथ कर दें, एक साथ खोल दें, तो एक दिन में 5 + 4 बराबर 9 लीटर टंकी भरेगी। 9 लीटर पानी भर देगी टंकी में। ये जो नल है 9 लीटर पानी भर देंगे। तो यदि एक दिन में 9 लीटर भर रहे हैं तो ये बताइए, प्रश्न में दिया गया है कि 5 मिनट बाद बी बंद कर दी जा रही है। तो ये बताइए दोनों टंकी यदि 9 मिनट में भर रही हैं और कितना 5 मिनट बाद, तो 5 मिनट तक तो चलेंगी साथ में। चलिए 5 मिनट चलवा दे रहे हैं, 5 मिनट तो 5 9 45 यानी 45 लीटर टंकी क्या हो जाएगी, भर जाएगी। यदि 45 लीटर टंकी भर गई, देखिए इसमें या दिन कहें, मिनट कहें, घंटा कहें, आप लोग जो प्रश्न में दिया गया है उसी को समझिएगा, क्योंकि यहाँ हमारे सामने प्रश्न हम देख नहीं रहे हैं।
आपके डिस्प्ले पे दिखाई देगा। तो इसको हम या तो कहें ए 20 दिन में कोई काम करता है, या कहें 20 मिनट में, या 20 घंटे में। तो आप जो स्क्रीन पे दिया गया वही समझिएगा, मिनट घंटा कहने से कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ रहा है। तो आप ये मत कहिएगा कि इसमें दिया कुछ और है, सर कुछ और बता रहे हैं। 5 4 9 हो गया, देखिए 5 4 9 हो गया, मिनट दिया है 5 4 9 मिनट हो गया। 9 मिनट में यह जो काम कर रहे हैं, 1 मिनट में 4 लीटर भर रहे हैं, या 1 मिनट में 5 लीटर भर रहे हैं। दोनों क्या कर रहे हैं, 1 मिनट में 9 लीटर भर रहे हैं। 5 मिनट तक दोनों काम कर रहे हैं तो 45 लीटर भरेंगे। 5 मिनट तक दोनों काम करेंगे तो 45 मिनट भरेंगे। और क्या है, 100 लीटर है, 100 लीटर में से यदि हम 45 लीटर निकाल दें, 45 लीटर माइनस कर दें, तो 55 लीटर शेष हमारे सामने आ जाएगा। कितना, 55 लीटर। 55 लीटर आ गया। अब यह प्रश्न यही कह रहा है कि 55 लीटर आ गया, अब बी बंद कर दिया गया। 5 मिनट तक दोनों एक साथ चले, उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद बी बंद कर दिया गया। अब कौन बचा, अब केवल और केवल बचा ए। तो वही पूछ रहा है कि अब जो शेष लीटर बचा हुआ है इसको भरने में ए कितना दिन लगाएगा। यदि मेरे भैया ये 5 लीटर भर रहा है 1 मिनट में, तो 55 लीटर भरने के लिए ऐसे भाग दे देंगे अगर हम, तो 11 मिनट नहीं लगेगा। मतलब कि 11 मिनट में ये आराम से 55 लीटर भर देगा। यही आपका आंसर होगा। तो इस टाइप के प्रश्न में कुछ भी नहीं है। देखिए सीधे सीधे करना क्या था, एलसीएम ले लिए 100, 1 मिनट में 5 भर रहा है, 1 मिनट में 4 भर रहा है। 5 मिनट चले हैं, दोनों चल रहे हैं, 5 4 9 हो गया। 5 मिनट चले हैं, 5 9 45 लीटर भर दिए, 45 में से माइनस करके निकाल दीजिए, 55 शेष बचा। अब बी बंद कर दिया तो भरेगा कौन, ए ही भरेगा। तो 55 में ए से 5 से भाग दे दीजिए, जो ये भर रहा है 5 एक दिन में, तो 55 में भाग दीजिए तो 11 मिनट सीधे सीधे आंसर आ जाएगा। तो साथियों इस प्रश्न को इसी तरह हम लोग हल करेंगे, बहुत आसानी से। बहुत ही सरल विधि है ये, मैं बता रहा हूँ आपको, यकीन मानिए बहुत सरल विधि है। अगर इसको जान लेंगे तो जितने भी टाइप के प्रश्न इसमें आते हैं सभी को बहुत आराम से, बहुत आसानी से हल कर लेंगे। साथियों यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ यार लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, मित्रों से सब्सक्राइब करवाइए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।